Good, good morning, students. Last time we are see that boiling resin. Now today we are discuss about the nucleate boiling and the bubble growth. So nucleate boiling means the properties of any bubble that can have necessary to know in terms of heat transfer. Okay, and how these bubbles are grow, we are discussed in this section. So, what are the factors that can affect the nucleate boiling? These are the heat transfer due to boiling depends large on material surface. Means if the material thickness is very high, मतलब finishing is very high, then the rate of heat transfer is very low. At the same time, rough surface gives the better result as compared to the others. So second point is also this say that key it also depends on the roughness of surface. Rough surface gives better result as compared to the smooth surface. Similarly, it depends lot on liquid properties. If the liquid has high viscosity, increases bubble size and thus frequency of bubbles formation and heat loss decreases. Okay. Similarly, uh, with increase in agitation, heat transfer increases. This agitation means when you just take one ball and put it into the oven and add some water in this. After that, you can use one spoon for moving for proper heat transfer in a faster ways. This process to moving this spoon inside the fluid is called agitation. Okay, so the heat transfer increases with increase in pressure, but also up to the point of critical flux. Okay, so next point is the effect of surface tension on bubbles growth. So we are easily observed that there are three number of bubbles available in this type of bubble. They are totally wet the surface. Second is partially weighted, and third one is the unweighted surface. So if the surface tension is very low, if the surface tension is low, the liquid completely wet the surface and bubbles form is oven in shape. ये देखो ये बता रहा है कि अगर लिक्विड का प्रेशर कम होगा तो उसकी वजह से क्या होगा ओवल शेप रहेगा और इसकी वजह से आपका जो सरफेस है वो कम्प्लीटली वेट रहेगा इसी तरीके से अगर सरफेस टेंशन पार्शियली रहेगा मतलब कम ना बहुत कम और ना ज़्यादा मतलब इजीली पुश कर सकेगा तो फिर उस समय पे हम लोग इसको बोलेंगे पार्सली वेटेड सरफेस मीन्स इसका जो शेप रहेगा वो कुछ इस तरीके के रहेगा और ये जो है वो सरफेस को वेट कर सकता है थर्ड जो है वो है द लिक्विड विद हाई सरफेस टेंशन कीप द सरफेस अनवेटेड एंड नो फॉर्मेशन ऑफ बबल्स इन देयर द हीट ट्रांसफर विल बी लीस्ट एट दिस केस ड्यू टू दिस रीजन sometimes agents has been added into liquid to reduce the surface tension. Okay, चलिए नेक्स्ट टॉपिक इसी में आ गया बबल्स ग्रोथ एंड क्रिटिकल डायमीटर ऑफ द बबल्स as the excess temperature increases the bubble formation and the growth increases at various nucleation sites the mechanism of bubble growth is explained as below. Consider a spherical bubble of radius r, which is split into two halves as shown in figure. If the bubbles is in thermal equilibrium, liquid pressure force on the bubble will be equal to the surface tension. मतलब क्या बोल रहे हैं कि ये देखिए मैंने ये एक बबल लिया इस बबल को दो हाफ में काट दिया
तो दो हाफ में काटने की वजह से अब जो मतलब इसके ऊपर में दो प्रेशर्स लग रहे हैं। एक प्रेशर लग रहा है जो अंदर बाहर से लग रहा है, तो हमने आई थिंक उसको पी एल बोला है। और एक प्रेशर जो लग रहा है वो अंदर से लग रहा है, इसलिए हमने उसको पी आई बोला। एट द सेम टाइम सरफेस टेंशन जो है वो सिग्मा लग रहा है। तो अब ऑब्जर्व करो कि इसमें जितना प्रेशर लग रहा है या फोर्स लग रहा है वो उसके सरफेस टेंशन के इक्वल होगा। तो हमारा एक नेक्स्ट इक्वेशन क्या आया कि फोर्स इज इक्वल टू सरफेस टेंशन। तो अब फोर्स कितना होगा, तो फोर्स होगा एरिया इंटू प्रेशर। अब प्रेशर कितना था, तो पी वी, मतलब वी किसके लिए बोल रहे हैं, इनसाइड ऑफ द बबल्स के लिए, और पी एल किसके लिए बोल रहा है, आउटसाइड ऑफ द बबल के लिए। इनसाइड इंटू आउटसाइड को अगर मैं माइनस कर दूंगा तो जो बचेगा इंटू इट्स एरिया इज इक्वल टू सरफेस टेंशन ऑफ द बबल हो जाएगा। तो अब देखो इसमें से ये कैंसिल आउट हुआ, तो अल्टीमेटली आपका जो इक्वेशन बना वो बना पी वी माइनस पी एल इज इक्वल टू टू सिग्मा अपन आर। ठीक है। As the liquid and vapor both are superheated condition using Clapeyron equation. अब Clapeyron क्या कहता है कि dP upon PV is equal to HFG upon RT square into dt। अब HFG मतलब क्या होता है, तो ये लेटेंट हीट को डिनोट कर रहा था, R यूनिवर्सल कांस्टेंट, T टेम्परेचर, और dP upon P जो है वो मतलब पार्शियल प्रेशर और प्रेशर को डिनोट कर रहा है। तो अब अगर मैं इसको डायरेक्टली दूसरे इक्वेशन में लिखूं तो ये जगह डी पी इज इक्वल टू पी अपॉन आर टी इंटू एच एफ जी इंटू टी इंटू डी टी। ठीक है। चलिए अब स्टेटमेंट दिया गया है कि फॉर परफेक्ट गैस, अब परफेक्ट गैस के केस में आपका जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है कि पी वी इज इक्वल टू एम आर टी बराबर है। अच्छा, अगर पी इज इक्वल टू मैं लिख दूँ एम अपॉन वी लिख दूँ। अब मास अपॉन वॉल्यूम कितना होता है, तो ये डेंसिटी होता है, इसलिए यहाँ पे ये डेंसिटी वैल्यू यूज किया क्या कि P इज इक्वल टू रो वी इंटू आर टी। अब रो वी की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से अगर मैं रो वी निकालूंगा तो P अपॉन आर टी। अब देखो P अपॉन आर टी यहाँ पे है, क्या मैं इसकी जगह पे रो लिख सकता हूँ, तो मैंने अगले स्टेप में वही लिखा है क्या कि डी पी अपॉन डी टी इज इक्वल टू रो वी इंटू एच एफ जी अपॉन टी बराबर है। चलिए, और अब क्या करना पड़ेगा, तो अब मैं इसका इंटीग्रेशन खोल देता हूँ, और खोलने के बाद हमारा जो इंटीग्रेशन पार्ट होगा अब वो देखो डीपी किसके लिए बोल रहा है, तो पार्शियल प्रेशर के लिए बोल रहा है, मतलब पी इन आउटसाइड माइनस सॉरी इनसाइड माइनस आउटसाइड अपॉन टी ऑफ temperature of vapor inside minus T saturated is equal to rho V HFG upon T super। और रो की जगह पे हमने क्या लिखा, उसको आर टी, मतलब जो भी हमने ये वाला लिखा था रो की जगह, तो ये हो गया आर अपॉन सॉरी पी अपॉन आर टी स्क्वायर इंटू एच एफ जी। ठीक है। चलिए, सो अब मैंने क्या किया, ये इक्वेशन लिया, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू। तो यूजिंग इक्वेशन वन एंड टू अब मेरा जो कंक्लूजन मिलेगा, देखो टू सिग्मा अपन आर जो दिखा रहा है, अब यहाँ पे क्या होगा पी वी माइनस पी एल इज इक्वल टू टू सिग्मा अपन आर, और ये मैं यूज कर रहा हूँ इज इक्वल टू क्या वो पी वी माइनस पी ऑफ सैचुरेटेड इंटू पी इंटू एच एफ जी अपन इंटू आर इंटू टी स्क्वायर। ठीक है। और इसी के बेसिस पे अगर मेरे टेम्परेचर की वैल्यू देखोगे, तो टेम्परेचर ऑफ वी माइनस टेम्परेचर सैचुरेटेड इज इक्वल टू टू सिग्मा अपॉन आर इंटू आर टी स्क्वायर अपॉन पी इंटू एच एफ जी। अब स्टेटमेंट दिया कि इफ T1 minus T saturated is greater than that of PV minus T saturated, sorry, TB minus T saturated, then the radius of bubbles will go, otherwise it will be collapse। मतलब अगर इसकी वैल्यू इससे ज़्यादा होगी तो ही बबल्स का ग्रोथ होगा, वरना वो बन के बस फिर दिखा जाएगी। इफ T1 is T1 minus T saturated is less than TB minus T saturated, that means radius of bubbles will grow. Radius of bubbles are grow, otherwise it will be collapse। वही है जो हमने पहले लिखा था उसी का आंसर दे रहा है। एक सेकंड ना,
ठीक है। तो चलिए, तो इसी के साथ अब इसका एक दूसरा डेरिवेटिव वाला पार्ट हम लोग करते हैं कि फाइंड द डायमीटर ऑफ बबल एट द टाइम ऑफ डी अटैचमेंट। मतलब जब ये कम्प्लीटली एक बबल के फॉर्मेशन में ऊपर जाएगा तब उसका डायमीटर कितना होगा वो फाइंड आउट करेंगे। तो लेट अस सिग्मा एल पी मीन सरफेस टेंशन एट लिक्विड वेपर इंटरफेस। उसके बाद सिग्मा एल एस इज इक्वल टू सरफेस टेंशन at liquid solid interface. Sigma Vs is equal to surface tension at vapor solid interface, and beta is an angle between sigma LV, sigma LS, and BCR, that is the maximum or critical diameter of the bubble. Sorry, bubble. So the buoyancy force on bubble will be, तो बायोन्सी फोर्स कितना होगा, तो प्रेशर इंटू इट्स ग्रेविटी कर देंगे, तो वो एल मतलब इनर माइनस आउटर, सॉरी आउटर माइनस इनर ले लेंगे, डेंसिटी ऑफ इनर माइनस आउटर इनटू जी, एंड द क्रिटिकल डायमीटर ऑफ बबल इज इक्वल टू क्या होगा, तो क्रिटिकल डायमीटर को हम डायमेंशन एनालिसिस के बेसिस पे सॉल्व करने जाएंगे। तो डायमेंशन एनालिसिस कहता है कि इट इज़ अ फंक्शन ऑफ सिग्मा एल वी, सिग्मा एल एस, सिग्मा वी एस इंटू बीटा इंटू रो एल माइनस रो वी एंड जी। सो बाय यूजिंग द डायमेंशनल एनालिसिस वी गेट, या आगे उसने करके नहीं दिया है, आपको डायरेक्टली करना है, या ये डायरेक्ट लर्न कर लो कि डी ऑफ सी आर इज इक्वल टू CR is equal to C into beta into sigma LV upon sigma LS into under root sigma LV divided by rho L minus rho V into G. And C is the constant and experimentally find if the found that the water bubbles C is equal to 0.0148. So, अब आता है boiling correlation. For the फॉर बॉइलिंग प्रोसेस द हीट ट्रांसफर Q इज इक्वल टू हमें पता है H इंटू ए इंटू एक्सिस टेम्परेचर होगा। सो हीट फ्लक्स क्या आ जाएगा, तो हीट फ्लक्स इज इक्वल टू Q अपॉन एरिया, और इसमें से अल्टीमेटली एरिया कैंसिल आउट हो गया, तो आपका जो बचेगा वो बचेगा हीट फ्लक्स क्या होगा, तो H इंटू एक्सिस टेम्परेचर। फॉर न्यूक्लिएट बॉइलिंग जैकोब हैज़ गिवन टू कोरिलेशन, तो वो दो कोरिलेशंस क्या है, नसल्ट नंबर इज इक्वल टू 0.16 into GR into PR raised to power 0.33, and for other vertical plane Nusselt number is equal to 0.61 into GR into PR raised to power 0.25. So the critical flux for nucleate boiling is equal to क्या होगा, तो ये आपको डायरेक्ट ही याद करना है। And for pool boiling, H is equal to H convection plus 3/4 H radiation. तो अल्टीमेटली आपका ये जो है वो कंक्लूजन निकला कि H कन्वेक्शन और H रेडिएशन के टाइम पे आपकी जो वैल्यू होगी वो इस तरीके से बनेगी। ठीक है, इसके बाद आता है न्यूमेरिकल जो हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। आज के